हेलो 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 कौन है हेलो कौन है? हेलो, ओ आई एम सॉरी, आई कॉल यू बैक नो लेटर। नो नो, अभी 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 बात करते हैं। ना स्टॉप, ना शोल्डर्स, पुट योर हैंड्स। वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन। या बोलिए। हेलो हेलो, Why sorry? Just I'll speak to you. Why sorry? Okay, now stop. Now push up 60 times. Push One, up. Two. Sorry. Four. Welcome to fitness center. Hello. Wow. Stop. Now 60 times sit-ups. One, One, two, two, three, four, six, seven, nine. Hello? 18. One nine. Second, just I'll talk to him. Hello? I don't know what's going on. Hello? Easy. Easy. Sorry, sorry, easy, easy. No, why sorry? Just a sec, just hold on. Sir, आप 60 kgs का लेके चल रहे हैं, रॉड पे 40 kgs का लीजिए. Okay. Do it now. Good, good, very good. हो गया? पूरे arm stretch होने चाहिए. हाँ, good, good. Yeah, hello. Easy, sir. Easy, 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 easy. Yeah, good, good. Hello? Hello? What happened to her, sir? I don't know. Okay, let's 40 kg, 50 kg. Sir, 45 का करते हैं. हेलो ओ माय गॉड, व्हाट्स हैपनिंग देयर? नथिंग, जस्ट जस्ट नथिंग नथिंग मैडम, जस्ट जस्ट होल्ड ऑन. ओके ओके, दोनों डंबल आपने सीधे रखे हाथ में. ओके, हाँ हाँ, सांस लीजिए, लंबा सांस रोकिए. हाँ, नाउ डू इट वंस अगेन. वन टू, दिस इज द बेस्ट एक्सरसाइज फॉर योर आर्म्स. एंड प्लीज तानिया, कल से स्पोर्ट्स शूज पहन के आइए. हाँ, ओके ओके, कीप डूइंग. Keep doing. Six. Yeah, yeah. Hello. 17. Hello. Yeah. 18. Hello. Nothing. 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 Hello. उठे की हो रहा पे एंजो? Nothing sir. Crunches. Just hold on. Now, अब आपको 7 times और crunches करने हैं ताकि हाँ इधर मुड़ के हाँ ऐसे 1, 3, 4, 5, 6 में की बड़ा हाँ सर, आपने आपने फोन किया था? कुछ नहीं पेंचो, काम था आपको कोई? भूल गया पेंचो. हेलो, ये किशोर. हु किशोर, यू रिमेम्बर मी? आई एम कॉलिंग फ्रॉम बैंकॉक. बताया, यू कॉलिंग फ्रॉम? आई एम कॉलिंग फ्रॉम बैंकॉक. यू रिमेम्बर मी नोवा? नोवा. यू रिमेम्बर मी नाइट? Yes. You are not coming back again. I will. We went to Pattaya together, beach, then hotel. Yes, had lot of fun. yeah, been lot of fun. Yes. You very naughty. It's okay. It was very lot of fun. Very naughty. How's your family? All well. How are you? You're naughty. You didn't tell me you have a family. You told me later. But I told you later, na? How are you? You remember? I remember you every day and evening. You remember we in hotel, you naughty? Yes. Good hotel, good place. We took photograph, you remember? Yes, lot of photographs. Kissing? Yes, during the kiss. You are very handsome. I always look your photograph. Yeah, that photograph, Rosie, I remember. Rosie, no, Nova. Oh, Nova, last trip, huh? Nova, yeah. Yeah. So, yeah. You remember, Nova? You know, yeah. Send me that photograph, na? That we took during kissing.
You naughty! Don't know, but I need the photograph. I'm missing you. You want to see me? Yes, I want to see you. I want to remember that moment. To remember hotel. Send me all 52. Beach. Yeah, I remember hotel. Tuk tuk. Tuk tuk. Tuk tuk. We were sitting in a tuk tuk. Yeah, I love you. I also love you. No, just send the photograph. WhatsApp me right now. I am not WhatsApping you. I am tagging you on Facebook. You will check after 1 minute. I have 52 photographs. Your name is Kishore Jaiswal. I am tagging you right now, one by one, Facebook. No. Let me tagging you, naughty. Not on Facebook. No Facebook photo. Why? I want to tag you on Facebook. No tagging on Facebook. But I love you. Don't you love me? बोल तो रहा हूँ तेरे को आई लव यू 10 बार लेकिन नो टैगिंग आई लव यू आई वांट टू टैग यू 1 मिनट आफ्टर 52 लेट मी अरे सच्ची आई लव यू नो टैगिंग आई लव यू बट नो टैगिंग सवाल मेरे इसकी चोट है सवाल टैगिंग यू राइट नाउ ओ नो सुन नो यस वेयर आर यू क्यों यू डोंट लव मी आई लव यू नो आई लव यू फ्रॉम द बॉटम ऑफ माय हार्ट व्हाई नॉट टैगिंग Oh, no tagging, it is not good. And in India, ban tagging. Everyone is banned on tagging. No one can tag. No one can tag? Person will go to jail. I will not come to Bangkok if you tag. Oh my God. Don't tag. Is she your wife? She is so pretty. Who? The pink suit. No. She's no more. Died. Plane crash accident. So don't tag. No, I'm tagging you. This is so... No. Don't tag on Facebook. You have Orkut account? No, Orkut. You create an account on Orkut and tag me there. All 50 photographs. We will watch every day. Okay, come to Bangkok. I will come and spend don't 5 days you with you. Don't you love me? I want to talk to you. We can't talk right now. Understand. Why? I'm on funeral in my wife, na, right now, abhi, so can't talk. You are on funeral, what happened? She told you, na, accident, plane crash, no, she die. My God. Yeah. This is so bad. Yeah, very bad. You are not alone, I love you, but don't you love me? I love you, yaar. Okay, I'll call you later. Okay. हेलो दीप जी नमस्कार दीप जी बस ऊपर वाले की कृपा है भाई आपके यहाँ शादी ठीक ठाक हो गई और मैंने कहा फोन करके बोलना चाहिए भाई फर्ज बनता है हर चीज बहुत अच्छी थी खाने में बड़ा स्वाद आया हमें मैं लेकिन पहचान नहीं पा रहा आप कौन बोल रहे हैं वहाँ पे तो इतने सारे लोग आए हुए थे नहीं नहीं वही आप बिजी थे मैं विवेक बोल रहा हूँ आपने कार्ड दिया था मैं ये कह रहा था मैंने वाइफ से भी कहा था सारी चीजें सही थी बस एक प्रॉब्लम हो गई थी उसमें ना क्या प्रॉब्लम हो गई नहीं मैं वो असल में मैं वाइफ और बच्चे आए थे तो हमारे कोऑर्डिनेशन में ना गलती हो गई थोड़ी मैंने वाइफ से कहा था भाई मैं लिफाफा दे दूंगा घर आके मेरे से कह रही है मैंने भी दे दी मैंने कहा गधी है क्या मैंने भी दे दिए पहले कोऑर्डिनेशन कर लेना चाहिए था कोऑर्डिनेशन नहीं था ना तो लिफाफे पहुंच गए दो आपके पास 1,000 का मैंने मारा लिफाफे में मेरे से कह रही है मैंने भी 1,000 ही मारे हैं मैंने कहा चलो जो है वो अच्छा हुआ है ना चलो आपने फोन किया आपने नहीं फोन तो मेरे को करना ही था ना फोन तो करना ही था लिफाफे दो पहुंचे हुए हैं आपके पास चलो वो तो चलो शगुन था जो आपने दिया है ना वो तो नहीं एक होता है ना एक होता है दो लिफाफे पहुंच गए आपके घर तो कोई बात नहीं भाई साहब फिर क्या मैं ये नहीं आशीर्वाद हो गया ना वो तो आपका डबल आशीर्वाद हो गया आपका नहीं आशीर्वाद तो मैं वैसे देता हूँ बिना एनवेलप के आशीर्वाद आप 5 बार ले लो आगे कोऑर्डिनेशन हमारा नहीं था मैंने एक दफा भी नहीं बोला कि आपका कोऑर्डिनेशन नहीं था मेरी वाइफ का नहीं है दो लिफाफे पहुंच गए आपके पास तो ये तो आपको घर से करके आना चाहिए आपको आप घर से करके आते वो मैंने वाइफ को कहा मैंने कहा कोऑर्डिनेशन तेरे को करना चाहिए था ना कि शादी वालों को हाँ तो भाई अभी आप क्या चाह रहे हैं भाई साहब लफाफा वापस कर दो लफाफा वापस कर दो एक लफाफा वापस कर दो मतलब मैं आपकी कोई गलत ऐसे नहीं होता है भाई साहब ऐसे थोड़ा होता है कैसे होता है फिर लिफाफा एक बात बताइए आप कितनी शादियों में गए हैं आज तक तो हम कोऑर्डिनेशन करके जाते हैं ना तो मेरा नहीं हुआ ना कोऑर्डिनेशन की सजा तो ये थोड़ी है कि मेरा लफाफा आपके पास रहेगा दो लिफाफे हैं आप वो वापस कर दो ठीक है ऐसे थोड़ा लिफाफा कैसे वापस हमको क्या पता आपने कितना उसमें डाला था या खाली लिफाफा 1,000 बोला तो है मेरी वाइफ ने मारे 1,000 मैंने मारे 1,000 मैंने बोला काम की चीज सुनते नहीं याद नहीं रहता है भाई साहब इतने लोगों के लिफाफे हैं नहीं याद कैसे नहीं रहता मेरे को याद है ना मेरी वाइफ वाला वापस कर दो अरे ऐसे थोड़ा वापस मेरा वाला वापस कर दो वाइफ का छोड़ो आप मेरा वाला वापस कर दो आप
ऐसे थोड़ा कैसे वापस कर देंगे यार? वापस नहीं कर देंगे, लिफाफे खाली भी हो सकते हैं दोनों, दो दो खाली लिफाफे देते हो आप, हजार रुपया मांग रहे हो। मैंने ये बोला वहाँ पे वो डिशेस खाली पड़ी थी, था ना उसमें खाना, झूठ नहीं बोलना चाहिए। आपने खाया ना, आपने दोनों ने खाना खाया ना उसमें। मेरी बात सुन लो, वाइफ का लिफाफा वापस करो, दो पहुंच गए। नहीं दे रहा वाइफ का लिफाफा, वाइफ का नहीं, मेरा वापस करो यार। आपका क्यों दूं, मैं क्यों दूं? आपने आपने खाना खाया तीन प्लेट तो आपने मेरे सामने खाई है। बैठे दो लिफाफे लेके बैठोगे, शर्म नहीं आती? शादी दो करी है जो दो लिफाफे ले रहा है। मूठ मार के बात कर, मुक्का मार दूंगा यहीं से, तेरे मार दूंगा। फोन दो लिफाफे लेके हेलो, दो लिफाफे पहुंच गए हैं, फोन काट दिया, एक वापस करो जल्दी, ठीक है? अबे फोन काट, मुक्का मार दूंगा यहीं से तेरे को मैं। एक शादी का दो लिफाफे, शर्म। अबे फोन काट, फोन फोन काट। हेलो मैडम जी, भाई साहब हैं घर पे, फोन बंद कर रखा है उन्होंने। आप कौन? प्लम्बर बोल रहा हूँ, जरा बात कराना। हेलो, बुलाया था क्या प्लम्बर? अगर मेरी वाइफ का लिफाफा देने में शर्म आ रही है, मेरा वाला वापस कर दे, ठीक है? मुक्का मार के तो दांत तोड़ दूंगा मैं, मुक्का मार के दांत तोड़ दूंगा। फोन कर, एक काम कर, दूसरी शादी करवा, दो लिफाफे पहुंचे हैं, दूसरी शादी करवा किसी की, उसमें आएंगे। तब बदतमीज आदमी है, क्या मुक्का मार के दांत तोड़ दूंगा, ये निकाल रहा है तू। हेलो, इज दैट तन्मय? यस तन्मय, हाय नवेद, रेडियो मिर्ची। सर कैसे हैं आप? मैं बढ़िया तन्मय, आपका मेल मिला था मुझे, आई एम सॉरी मैं फोन ही नहीं कर पाया, परेशान लग रहे हैं। हाँ सर, सर वैसे बताऊं आपको, मैं बहुत बहुत बड़ा फैन हूं सर, सब कुछ तो सर आप बहुत बहुत अच्छा करते हैं सर। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया। लेकिन अब आपने ये लिखा था कि आप, आपकी गर्लफ्रेंड का कोई चक्कर है? हाँ सर, मैं बस आपसे वही बताना चाह रहा हूँ, वो मेरी गर्लफ्रेंड है सुरभि, तो पता नहीं क्यों मुझसे इतने टाइम से नाराज है, पता ही नहीं लग पा रहा, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था, मैंने सोचा शायद आप उसको समझाए तो वो समझ जाएगी। धन में एक बात मेरी समझ में ये नहीं आती यार, गर्लफ्रेंड आपकी है, मेरे कहने से कैसे समझेगी? और दूसरा ये कि कोशिश करके देखिए आप, अगर मेरे कहने से समझ जाती तो फिर वो मेरी गर्लफ्रेंड होती। बट मैं कोशिश करता हूँ, और ये शुरुआत आपको करनी होगी, है ना? मैं उन्हें फोन, आप क्या बोलूं उसको, ये आपने जो नंबर, ये 99 करके जो ये सुरभि का ही नंबर है। हाँ सर, वही वाला, वही वाला, 99। मैं इन्हें नंबर मिला रहा हूँ। सर मैं क्या बोलूं इसको, आप बस शुरू में पूछे, नहीं नहीं आप बस शुरू में पूछिएगा तो सही कि क्या हुआ भाई, है ना? ठीक है सर, आप कहते हैं, नहीं नहीं मैं सुनना चाहता हूँ आप दोनों की बातें, उसके बाद ही कुछ फैसला लेंगे। तो आप ही बात करिएगा, मैं आपकी कॉल कनेक्ट कर रहा हूँ उनसे, और कह दीजिएगा मैं लैंडलाइन से बोल रहा हूँ, ठीक है? चलो होल्ड करिए, मैं बात करता हूँ आपके कहने पे। एक सेकंड। हेलो सुरभि। हाँ तन्मय बोल रहा हूँ। बोलो क्या हुआ? कुछ नहीं सुरभि, और कितना नाराज रहोगी, मेरी गलती तो बताओ। और कोई बात करनी है सुरभि? एटलीस्ट इतना तो बताओ मैंने किया क्या है। और कोई बात करनी है? मुझे इतना तो बताओ हुआ क्या है। कुछ नहीं सुरभि, क्या हुआ है? बोला ना कुछ नहीं, प्लीज बताओ यार हुआ क्या है। यार समझ नहीं आ रहा जो मैंने बोल दिया एक बार, कुछ नहीं। अरे बाबा एटलीस्ट बोलो तो सही कि हुआ क्या है। और कोई बात करनी है सुरभि? यार बोला ना कुछ नहीं, बाय। तन्मय जब वो बाय बोल रही है तो बाय बोल दीजिए आप भी। ओके बाय। बस यही है ना, तुम्हें तो कोई फर्क नहीं पड़ता है मुझे क्या हुआ है क्या नहीं हुआ है। अरे मैंने अभी तुमसे पूछा तो था क्या हुआ। रहने दो तुम। अबे अब आपने खुद देख लिया क्या हुआ है, अब आपके सामने ही है यार, अब आप ही मुझे बताइए मैं क्या करूं, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। अगर मेरी समझ में आ जाता कि क्या करें इनका, तो मेरे पास ना होती गर्लफ्रेंड ना यार, मैं बाद में बात करूंगा। हेलो सुनील। हाँ जी सुनील, मैं वसुधा का चाचा हूँ बेटे, अभी इमरजेंसी हो गई है। अच्छा मैं बता दूं? नहीं नहीं, ये वसुधा वो आपको याद भी कर रही थी, मैंने कहा बेटे ऐसे शादी से पहले मिलना ठीक नहीं है, लेकिन अभी इसके कुछ पेट में दर्द है, पता नहीं क्या है। अच्छा वसुधा के पापा भी गए हुए हैं, अभी मम्मी भी बाहर है, मैं इसका चाचा हूँ बेटे, मेरी आपकी बात भी नहीं हुई, ठीक है? अच्छा इसके नहीं, इसने पता नहीं कल परसों कुछ खाया, पेट में ऐसा इसके दर्द हो रहा है कि बोला तक नहीं जा रहा, इशारों में ऐसे हाँ हूँ कर दिया। हाँ तो कल इसका अपॉइंटमेंट लिया हमने डॉक्टर से सफदरजंग में। हाँ अंकल जी इसको दिखाना बहुत नहीं, हाँ दिखाना है वो इसीलिए फोन किया बेटे, कल 7:30 का अपॉइंटमेंट है, सफदरजंग में रहती है, तो बेटे पापा इसके हैं नहीं, और इत्तेफाक से मामा भी गई हुई हैं,
बेटे अगर आप माइंड ना करें तो कल 7:30 बजे वसुधा को दिखा सकते हो आप वहाँ डॉक्टर? कल कितने बजे? कल कितने बजे? 7:30 बजे शाम में बेटे। कल शाम में अंकल जी, कल मॉर्निंग में ले लेते हैं। मेरी बात हुई थी डॉक्टर से, मॉर्निंग में है ही नहीं, दिल्ली आ रहे हैं वो 5:30 बजे, कह रहे 7:30 देख सकता हूँ मैं। कल कल तो सैटरडे है बेटे, इसको लेके चले जाइए आप, क्योंकि बेटे घर पे अभी ये है कि कोई है नहीं। अभी इसको पुदीने की चटनी और वो पतली खिचड़ी खिलाइए, ठीक हो जाएगी। इसकी मासी को फोन किया था, वो ही खिलाया, उससे भी काम नहीं हुआ। तो आपने वो मतलब दे दिया उसे? मैंने दिया है, मैंने दिया है बेटे। कल 7:30 आ जाओ, मैं आपको बोलता नहीं अभी। एक काम करते, इसको आप उसे गिलोई खिला दो, ये गिलोई परचून की दुकान में मिलती है। हाँ। और इसे आप गिलोई खिलाओ, आप गिलोई को अच्छी तरह से पूरी रात भिगो लेना और सुबह इसे खिला दो। से पहले ये इलाज किया था, मेरे को भी पता है कि गिलोई भिगोते हैं, गिलोई भिगो के मैंने खिला भी दिया कल से, लेकिन नहीं हो रहा काम दर्द। गिलोई से भी सही नहीं हुआ इसका, ये कल इसको आप कौन से डॉक्टर अंकल? डॉक्टर मुखर्जी है, फिजिशियन है, इन्हीं को दिखाती है। तो ये शाम में ही बैठते हैं, सुबह नहीं बैठते हैं? शाम में ही बैठते हैं, सुबह नहीं बैठते बेटे। बहुत ज्यादा दर्द है। मतलब वो तो 7:30 का अपॉइंटमेंट वो कह रहा था कि मैं परसों मॉर्निंग का दे दूं, मैंने कहा नहीं कल शाम का दे दूं आप 7:30। मैं बोलता नहीं आपको नहीं, अंकल जी आप ना इसे पुदीन हरा पिलाओ, पेट वेट में ना थोड़ा गैस फंसी होगी, बाहर निकल आ जाएगी, आराम से सही हो जाएगी। वो 7 गोलियां दे चुके हैं पुदीन हरे की। कितनी? 7। तो आप आ जाओ, इसको ले जाना 7:30 बजे। अंकल जी कल 7:30 बजे आप मैं कैब अरेंज करा देता हूँ, आप आराम से इसको कैब में ले जाना। कैब तो मैं भी करा सकता हूँ, या तो कैब से आप लेके चले जाओ, क्योंकि साथ में जरूरी है ना, कैब मैं करा देता हूँ, आप ले जाओ बेटे। वो तो ठीक है, समझे आप आ जाओ। अंकल जी थोड़ा बात हो सकती है मेरी वसुधा से? मैं बुलाता हूँ बेटे, वो बोल नहीं पाएगी, सिर्फ आवाज आ रही है, वो दर्द में है। आगे बेटे बात करो वसुधा से। वसुधा, कल इंडिया पाकिस्तान का मैच है, प्लीज किसी तरह मैनेज कर लो। अपने उनको अंकल जी को बोलो ना कोई तरह से मैनेज कर लें, अंकल जी तो बैठे उनके पास काम भी नहीं, उनसे बोलो ना एक दिन ले जाए तुम्हें। वसुधा तुम कहो तो मैं इनसे बात कर लूं। मैं कह के देखूं। बात कराओ। हेलो, हाँ अंकल जी। हाँ जी अंकल जी, प्लीज आप एक फेवर करेंगे? बोलिए। हाँ जी प्लीज डोंट माइंड अंकल जी, मुझे बड़ा कहते हुए जी, प्लीज आप अगर उसे ले जाते हैं कल डॉक्टर के यहाँ, मैं थोड़ा सा मतलब समझ सकते हैं, बहुत अर्जेंट मीटिंग है मेरी, थोड़ा बिजी हूँ। बेटे मैं ले जाता, मेरे बच्चे मैं ले जाता बेटे, कल इंडिया पाकिस्तान का मैच है, ईडन गार्डन में मिस नहीं कर सकता एक बॉल भी बेटे, इसलिए मैंने आपको कहा है, घर में कोई नहीं है बेटे। क्या हुआ बेटे? ये अब उल्टी चीजें खा लेती है मेरी, कोई अब जिम्मेदारी नहीं है, मुझे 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 भी मैच देखना है। हेलो आकाश। हाँ जी आकाश, आपसे बात कर सकता हूँ? दिस इज वेरी इम्पोर्टेंट। हाँ जी हाँ जी बिल्कुल आकाश, ये बात आपके और मेरे बीच में रहेगी, आपको मैं ये कह रहा हूँ कि आपके आसपास कोई है तो नहीं? दिस इज वेरी इम्पोर्टेंट आकाश, दिस इज वेरी इम्पोर्टेंट, और मैं ये अभी किसी और से नहीं कह सकता जब तक आपसे नहीं कहूंगा। हाँ जी बताइए। आर यू श्योर? मैं आपको ये बात सर, अभी बता, एक सेकंड होल्ड करो जरा, एक बंदा निकल रहा है, एक सेकंड। हाँ जी आप बताइए आकाश, मेक श्योर कि ये बात आपके और मेरे बीच में रहेगी। जी बिल्कुल, मेरा यकीन करो, आप मुझे बताओ बात क्या है। सर हमारा बैंक एक लोन प्रोवाइड कर रहा है जिसमें आपके इंस्टॉलमेंट बहुत कम बन सकती है, इसमें हमारी कंपनी आपको 3 तरह के इंस्टॉलमेंट प्रोवाइड कर रही है सर। 20 लाख के लोन पे आप पे कोई गारंटी नहीं मिलेगी, अगर आप गोल्ड दिखा देते हैं आपकी सिक्योरिटी भी जमा नहीं होगी। हेलो तेरी बहन ये गालियां सुनने के लिए हम आपसे बात करेंगे, धन्यवाद सर। हेलो बेटे रोहित, मैं प्रिया का पापा बोल रहा हूँ जिसने टिंडर पे आपको सुपर लाइक किया है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। आई एम हर फादर बेटे, हाउ आर यू? मैं बहुत अच्छा हूँ अंकल, आप बताएं। आई एम गुड, आई एम डिस्टर्बिंग यू? या बेटे अभी बात कर सकते? नहीं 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 नहीं, बताइए। देखिए बेटे, सबसे पहले तो बात ऐसा है कि प्रिया को हमने बड़े प्यार से, मतलब शी इज द वन जिसके लिए मैं जीता हूँ। मेरे को ये भी मालूम है कि प्रिया ने कोई फैसला लिया है तो भाई सोच समझ के लिया होगा, उसमें इतनी अकल है कि सुपर लाइक किया तो किसी अच्छी मतलब जो भी आप समझ रहे हो उस चीज को बेटे। हाँ बेटा, मेरे प्रिया से बात हुई थी, मैंने कहा प्रिया देखो बेटा ऐसा है, शर्माने से कुछ हासिल होता नहीं है। मैंने कहा भाई मैं बात कर लेता हूँ रोहित से, क्या प्रॉब्लम है? बेटा मैं अभी बैठे बैठे आपका टिंडर बायो पढ़ रहा था,
क्योंकि बेटा देखो इसमें कुछ छुपाने वाली बात है नहीं। अब मैंने जो देखा यार, ये मेरी बेटी है प्रिया, उसको भी एडवेंचर स्पोर्ट्स बहुत पसंद है। यू नो बड़ा बड़ा को इंसिडेंट। मैं यही पढ़ रहा था टिंडर बायो में, यू हैव रिटन इन योर बायो दैट यू लव एडवेंचर स्पोर्ट्स स्पेशली आइस स्कीइंग। तो बेटा एक बात बताओ, ये आपको डर नहीं लगता है यार 50,000 फीट से, मतलब पूरी बर्फ बर्फ, बंदा नीचे आ रहा है यार, प्रिया तो सुनती नहीं है, मेरा तो मतलब दिल घबरा जाता है यार। अंकल वो पहाड़ों वाली नहीं की मैंने, पहाड़ों वाली नहीं की है? नहीं। फिर कौन सा किया है? ये अपने बोल में नहीं कराते हैं 20 रुपए में 200 मिनट। वॉट 200 रुपए में 20? 200 रुपए में 20 मिनट। ओके अंकल प्रिया नहीं है घर पे? प्रिया बेटे अभी, प्रिया मेरे ख्याल से अभी या तो इंटरनेट चला रही थी कहीं चली गई है, तो मैं आपके ही बायो पे लगा पड़ा था। अच्छा बेटे मैंने ये टिंडर बायो में ये भी पढ़ा, आपने लिखा हुआ है आपका जो पैशन है वो ट्रैवलिंग है। कहाँ कहाँ गए हो आप? सर यूके गया हूँ। यूके? यूके बेटे यूके में कहाँ पे? यूके में बद्रीनाथ गया था। यूके? उत्तराखंड सर, यूके। अच्छा बेटा ऐसे है, अब आपने तो अपने बारे में बता दिया सब कुछ, मेरे बारे में सुन लो। आपको अंदाजा ही नहीं हुआ बेटा आपका मुर्गा बन रहा था। मैं रेडियो बिट्टी से वेद बोल रहा हूँ। आपके दोस्त अतुल ने दिया मुझे आपका नंबर, कह रहा था आज ही सुबह उसको सुपर लाइक आया, बड़ा खुश हो रहा है, मुर्गा बनाओ इसका। हेलो ये बेटे आकृति? हाँ बेटा आकृति, मैं अभी ये बाजार में हूँ, ये रिचार्ज की दुकान की तरह, पता है तेरे को? किसकी? रिचार्ज, मोबाइल रिचार्ज कराने की, ये टॉक टाइम रिचार्ज कराने की। किधर है ये चौराहे पे है? कौन बोल रहे हो? बेटे तू इन चक्करों में, मतलब पापा से तेरा नंबर लिया मैंने, मेरे को जल्दी बता कहाँ पे है यहाँ पे रिचार्ज की दुकान आसपास? पता नहीं अंकल, मैं तो दोस्तों से करवाती हूँ। बेटे कब से मोबाइल यूज कर रही है? बहुत पहले से। बहुत सालों से? हाँ समझ गए बेटे, समझ गए बेटे। हाँ? समझ, कुछ नहीं तू नहीं समझेगी, बाकी ये समझ गए सुनने वाले। ठीक है बेटे, तू मत करा, दूसरी रिचार्ज कराए। ठीक है बाय। हेलो इज दैट मिस्टर अभिमन्यु? हाँ जी कौन? अभिमन्यु जी मैं .com से बोल रहा हूँ। आपने 5 दिन पहले ये पावर बैकअप बैटरी मोबाइल के लिए बुक किया था? हाँ जी किया था। 3 दिन के बाद डिलीवर हो जाएगा सर आपके घर पे, और कैश 3 दिन में होगा। हाँ 3 दिन में हो जाएगा, कैश ऑन डिलीवरी है। सर मैं एक चीज बताना चाह रहा हूँ, आपने एक पावर बैकअप वो किया था, पावर बैंक बुक? हाँ एक ही किया था मैंने। सर हम 2 भेज रहे हैं, तो आप कैश ऑन डिलीवरी था, 2 की पेमेंट कर दीजिएगा आप घर पे। 2 क्यों सर? ऐसे ले लो 2। नहीं यार मैंने एक ही मंगाया, तो आप एक ही दीजिए ना। तो 2 ले लीजिए ना सर, 2 में फायदा है यार। 2 चाहिए ही नहीं मेरे को, एक ही चाहिए, तो एक ही दीजिए ना। लेके देखिए ना आप, जब पैसा है तो 2 ले सकते हैं ना। पैसा है तो क्या करूँ, 10-10 ले लूँ क्या खामा खा के? यही तो चक्कर है सर पैसे के मामले में। आप जब रेस्टोरेंट में जाते हैं, वहाँ पे आप 2 आदमियों का खाना ऑर्डर करते हैं, वो होता है 7 आदमियों का खाना, वहाँ पे क्यों नहीं ख्याल रखते आप? ये समझ में नहीं आता ये ऐसे क्यों होता है। रेडियो मिर्ची से नवीद बोल रहा हूँ, फोन मत काटिएगा जरा, मेरी बात ध्यान से सुन लीजिए प्लीज। मैं गुजारिश कर रहा हूँ आपसे, मुझे मालूम है कि आप अकलमंद इंसान है, आपकी समझ में आ गया, लेकिन एक मैं किस्सा आपको सुनाना चाहता हूँ, इसको ध्यान से सुनिएगा। हाँ एक फैमिली थी बहुत गरीब, इस फैमिली में 4 लोग थे, हस्बैंड वाइफ और इनके 2 बच्चे, एक लड़का और एक लड़की। बच्चों की उम्र 4 से 6 साल थी, 4 साल का लड़का था और 6 साल की लड़की थी। इनके बाप की तबीयत खराब रहती थी तो पैसा कमा नहीं सकते थे। ऊपर वाले का कुछ ऐसा करना हुआ कि हस्बैंड की डेथ हो गई। अब इस फैमिली में बचे 3 लोग, माँ और उसके 2 बच्चे। जब हस्बैंड की डेथ हुई तो इनके पड़ोसियों ने मिलकर खाना किया और इनके यहाँ खाना भेजा, खाना वाना खाया सबने। इसके बाद 3-4 दिन निकल गए, इनके हालात और ज़्यादा ख़राब होते रहे। बीवी ने बच्चों का पेट भरने के लिए कुछ लोगों से उधार मांगा, ये उधार कब तक चलता? 4-5 दिन के बाद वो पैसे भी ख़त्म हो गए, क्योंकि इंसान है ज़रूरत रहती है पेट को। तो इनके बच्चों को भूख लगने लगी, अब माँ जहाँ से पैसे ले सकती थी वो ले चुकी थी, लेकिन अब उम्मीद नहीं थी कि कहीं से पैसे मिलेंगे। ये मायूस माँ और इसके 2 बच्चे अब इस चीज़ को लेकर परेशान थे कि खाना कहाँ से खाएंगे। एक दिन और निकल गया भूखे प्यासे, लेकिन बच्चे थे भूख बर्दाश्त न कर सके और भूखे ही सो गए। रात को तकरीबन 2:30-3 बजे उस छोटी बच्ची की आँख खुली और वो माँ के पास आई। इस बच्ची ने माँ की तरफ देखा और ये कहा कि माँ हमारा भाई कब मरेगा? तो माँ ने कहा तू ऐसे क्यों कह रही है? तो इस बच्ची ने कहा क्योंकि जब पापा मरे थे तो खाना आया था, भाई मरेगा तो खाना आएगा। ये सुनने के बाद इसको कलेजे से लगा लिया। अभिमन्यु मैं ऐसी बातें करना चाहते ही नहीं हूँ, ना मुझसे हो पाती हैं, लेकिन मजबूर हो जाते हैं। और आई मीन इतना बड़ा गुनाह नहीं है ये, लेकिन अगर सोचें
कुछ लोगों के लिए ये खाना ये बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ज़रूरी। तो मेरी आपसे ये दरख्वास्त है और सभी से जितने लोग ये सुन रहे हैं, अगली बार आप जब भी किसी रेस्टोरेंट में, किसी होटल में या किसी घर की पार्टी में कुछ खाना बनाएं, प्लीज़ इतना ही लीजिएगा जितना आप खा सकते हैं, और कोशिश करिएगा कि बचा हुआ खाना उनको दे दें जो लोग इस खाने से जी सकते हैं। मैं आपको बता रहा हूँ, चाहे मैं आप मर जाऊं पर लेकिन इस चीज का पक्का ख्याल रखूंगा। प्लीज ख्याल रखिएगा, प्लीज ख्याल रखिएगा। थैंक यू सो मच अभिमन्यु, बहुत बहुत शुक्रिया समझने के लिए। थैंक यू। हेलो, या एम आई टॉकिंग विद निखिल? यस यू आर। इज दिस अ गुड टाइम टू टॉक निखिल? हू स्पीकिंग? आई एम रायन, आई एम कॉलिंग फ्रॉम हाई स्कूल। Can you call a little bit later? I'm busy right now. No, I'm afraid, Nikhil, that won't be possible. Your son, Aditya, is here with us, and he's kind of worried. So you'll have to kind of talk with him. Is there any problem? Yes, he desperately wants to talk to you. Please, please have a word with him. Can you please put him online, please? Yeah, sure. Can you call the boy? Hello? Aditya, hello? Hello, anyone there? Hello? Hello? Can you please put Aditya online? Hello? Hello? Yeah, yeah, why are you not putting Aditya online? Yeah, we're just doing that. Just a sec, just hold on. Can you please bring the boy in? It's gonna take some time. Why is it taking so much time? Just hold on, just be a bit patient. We're just gonna get him in. Please bring my boy online, please. Just a second, please be patient. Are you mad? I'm going crazy over here. And you're telling me to have patience. Bring my boy online. I have not yet heard his voice. Come on, bring the boy online. So, 2.5 minutes ho gaye aapko bete ki awaaz nahi suni aapne. Kab se hold kar rahe hain aap? 2.5 minutes ho gaye aapko. Hello, who's this? Koshish karta hu ki 4 minute mein unki awaaz yahan tak aa jaye. Kaun bol rahe hain? Nikhil, I'm so sorry. I'm calling from India. Main aapke bete ke school se nahi bol raha hu. Kaun ho aap? Nikhil, this is RJ Naved. I'm calling from Radio Mirchi Delhi. जरूरी ये नहीं है अभी कि आप अपने बेटे की आवाज़ सुने, जरूरी है कि जिस आवाज़ को आपने 3 साल से नहीं सुना वो सुन लीजिए। विशेंद्र प्रसाद जी, बात करिए अपने बेटे से। हेलो डैडी। हेलो बेटा, आप ठीक हो? डैडी आप बोल रहे हो? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? हाँ बेटा, मैं बहुत दिन से तुम लोगों से बात करने का दिल कर रहा था और कई बार फोन भी लगाया, लेकिन शायद तुम लोग बिजी हो गए इसलिए फोन नहीं उठाया। तुम सब लोग ठीक हो ना? निखिल, मैं आपको बताता हूँ, सिर्फ यही फिक्र रहती थी आपके डैडी को कि तुम ठीक हो। निखिल जरा सोचो, 2.5 minutes सिर्फ होल्ड करवाया था मैंने और अपने बेटे की आवाज नहीं सुनी थी तुमने, कितना कितना परेशान सा हो गए थे तुम। 3 साल से बात नहीं कर पाए तुम्हारे डैडी तुमसे, और ये तुम्हारे डैडी ने नहीं बताया था मुझे, इनके एक दोस्त हैं क्योंकि बुढ़ापे में ये यहाँ दिल्ली रह रहे हैं। निखिल, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि तुमने कोई गलती करी, हो सकता है तुम बहुत ज़्यादा बिजी हो, लेकिन जिसकी वजह से आज तुम बिजी हो ना, जिसकी वजह से आज तुम काम कर पा रहे हो, उसको 3 साल तक फोन ना करना ये थोड़ी सी नाइंसाफी है। और निखिल, मुझे तो हैरत इस बात की है कि तुम्हें तो मालूम है तुम्हारी मॉम की डेथ हो गई थी और तुम्हारे फादर ही अकेले हैं दुनिया में। हमेशा याद करते हैं निखिल तुम्हें, हमेशा तुम्हारे बारे में सोचते हैं, और ये बता रहे थे कि ये अकेले कमरे में रहते हैं और इतना तन्हा समझते हैं अपने आप को कि कभी कभी अपने आप से बात कर लेते हैं। निखिल, मेरी इंटेंशन नहीं थी कि मैं तुम्हें ये एहसास दिलाऊं कि तुम नालायक लड़के हो, लेकिन ये है कि निखिल तुम लायक लड़के नहीं हो अगर 3 साल में अपने बाप से बात नहीं कर सकते। जिस इंसान की वजह से तुम US में अपनी फैमिली सेट कर सकते हो, उसको उसको वो बिजी होगा, आप उसे मत बोलिए। निखिल बेटा, आप ठीक तो हो ना? आप बिल्कुल मेरी फिक्र मत करना। निखिल बेटा, तुम ठीक हो ना? तुम्हारे डैडी के दोस्त हैं, उन्होंने मुझे ये बताया था कि जब तुम US जा नहीं गया, और मैं सोच रहा था कि कम से कम बात तो करवा दूं तुम्हारी, इसमें तुम मायूस मत हो। और इन्होंने कॉल, इनकी इंटेंशन ये नहीं थी कि तुमसे पैसे चाहिए इनको, या ये चाहते हैं तुम्हारे पास आना, सिर्फ ये चाहते थे कि मेरा बेटा ठीक है, मेरे बेटे की मैं आवाज़ सुन लूँ। जरा सोचो यार, एक बार फिर सोचो, 2.5 minutes होल्ड किया तुमने, 2.5 minutes अपने बेटे की आवाज़ सुनने के लिए, क्या हाल हो गया था? 3 साल से इंतजार कर रहे हैं ये तुम्हारे फोन का। हाँ बेटा, 15 दिन में 15 दिन में आ रहा हूँ पापा, I'm coming. मुझसे गलती हो गई पापा, I love you पापा। रोते नहीं है,
कोई गलती नहीं हुई है तुमसे। तुम सभी आना जब तुम्हारा नुकसान कोई ना हो। अच्छा मेरे बेटे निखिल, बस बस रोना नहीं है। अच्छा बेटा वो गाना सुनोगे जो मैं तुम्हें बचपन में सुनाता था? यस पापा। तुझे सूरज कहूँ या चंदा, तुझे दीप कहूँ या तारा, मेरा नाम करेगा रोशन जग में मेरा राज दुलारा। I love you पापा। I'm coming to see you. God bless you. आप बिल्कुल परेशान मत होइए। हाँ आप आ जाइए, दो तीन दिन के लिए आइए और फिर चले जाइए, और वो हमेशा दुआओं में याद रखेंगे आपके। आप खूब तरक्की करें। हाँ you take care and I'm so sorry निखिल अगर आपको बुरा लगा इतना सभी। हाँ thanks a lot. Hello is that Mr. Rishi? Yes, who am I speaking with? I'm calling from Man Wellness Center. You remember आपने message किया था inquiry के लिए? हाँ या हाँ जी मेरे को याद आया। हाँ आप हमारे स्पेशल कोर्स में एनरोल करना चाहते थे? नहीं उससे पहले मेरे को एक बात बताओ, ये वेलनेस सेंटर होता क्या है? मैंने तो कर दिया कि चलो मेरे को कुछ प्रॉब्लम आ रही थी, स्ट्रेस बहुत चल रहा था लाइफ में, पर मुझे नहीं पता ये वेलनेस सेंटर है क्या है। वेलनेस सेंटर में सर आपका जो भी मेंटल स्ट्रेस है वो सारा खत्म हो जाएगा सर। हाँ यही चाहिए यार, इतनी ज्यादा हसल बसल है लाइफ में, शांति चाहिए प्लीज। तो क्या करेंगे आप उसके लिए? सर मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। ये 15 डेज का कोर्स होगा और अब जैसे सर सबसे पहले तो मॉर्निंग में एक सेशन होता है, एंड आपको पता अर्ली मॉर्निंग जब आप उठेंगे सर इतनी शांति महसूस करेंगे आप, आपका सर तन मन सब एकदम पीसफुल हो जाएगा सर। इनफैक्ट सर मैं रिसेप्शन से कॉल कर रहा हूँ, मैं आपकी वेलनेस सेंटर में ही कॉल ट्रांसफर कर देता हूँ, वहाँ पे हमारे एक्सपर्ट से आप बात करेंगे तो आपको पूरा कोर्स के बारे में सब कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी सर। हाँ जी प्लीज बात करा दीजिए मेरी, मैं जानना चाहता हूँ। जी सर, सर मैं लाइन ट्रांसफर कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच। मिक्सी बंद कर दो थोड़ी देर के लिए, मिक्सी बंद कर दो। हेलो वेलनेस सेंटर जी, मेरे को ये कह रहे थे कि कुछ शांति का कोर्स मिलेगा, मतलब ये मिक्सी बंद कर दो ना, मिक्सी बंद कर दो, उधर ले जाओ आप। जी आपका बिल्कुल सही बताया था, आपकी बात हो गई उनसे? जी हाँ जी हो गई बात। मैं आपको बता देता हूँ सर, वेलनेस सेंटर में यहाँ पे अभी भी मेरे पास कई लोग हैं जिनकी थेरेपी चल रही है सर। बेसिकली ये है कि मन की शांति, तन की शांति, आजकल की भाग दौड़ बड़ी दुनिया में कहाँ इतनी शांति मिलती है सर। यहाँ पे हम पूरा कोर्स कराते हैं जिसमें हम पूरी कोशिश करते हैं कि आपके मन को, आपके मस्तिष्क को शांति मिले, दिमाग को जितना सुकून मिलेगा इतना अच्छा है सर। एक सेकंड बेटा, पटाखे यहाँ मत फोड़िए, पटाखे पापा के साथ आयो ना, मार्च कर लो ठीक, पटाखे मार्च कर लो, वैश आवाज मेरे बेटा। इसमें रात में भी वही रुकना सर, रात दिन में डिपेंड करता है, मैं जो आपको प्लान देने वाला हूँ ना इसमें। एक सेकंड सर, उनका बोला अलार्म बज रहा है, उनका टाइम हो गया ठीक है, उनका टाइम हो गया, वो चाय पी ले ठीक है। तो सर इसमें मैं आपको बताता हूँ, इसमें तीन तरह के कोर्सेज होते हैं। एक कोर्स में ये है जैसे हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि भाई ये 6:45 की राजधानी गई है, आई एम सो सॉरी सर थोड़ी आवाज़ आ रही थी सर। इसमें मैं ये बता रहा हूँ आपको, इसमें तीन तरह की चीज़ें होती है। जैसे मन की शांति सर बड़ी जरूरी है, आजकल कहाँ सर शांति मिलती है, आप देखो ना कहीं ऑफिस में जाके मार्केट में जाके, अरे यार मोटर फट गई क्या, कोई बात नहीं। तो सर व्हाट आई वाज सेइंग कि यहाँ पे यार आपको दिवाली थोड़ी पटाखे फोड़ रहे हो, यहाँ पे उधर जाओ ना, उधर जाओ, अरे वहाँ हेलो उधर जाके बात करो, मैं कस्टमर से बात कर रहा हूँ। ये मेरा पहली, अब मैं शांति चाहता हूँ। नहीं शांति की बात बता रहा हूँ सर आपको, उनकी कार पार्क करा दो, पीछे कार पार्क करा दो, वो आ गए हैं चड्डा साहब, आ गए चड्डा साहब से कह दो उसमें लगा देंगे ठीक है। ओके ठीक है आप लगा। तो सर मैं आपको ये बता रहा था इसमें, ये देखो यार ये, अरे यार पूरे पीछे से लेबर आ गई ना, लेबर मिक्सी बंद कर दे भाई, मिक्सी बंद कर दे, वो कब फोड़ रहे हैं वो। सर कब से आ रहे हो आप? अरे यार तुम ऐसा करो, तुम मेरे यहाँ ऑफिस आ जाओ। क्यों सर? यहीं आगे थेरेपी देना पे, तुमसे ज्यादा सुकून तो हमारे यहाँ पे। सर अलार्म बज गया, सर मैं रेडियो मिर्चेंट नवेद बोल रहा हूँ, मेरी बात सुनो, सर मेरी बात सुनो, मैं रेडियो मिर्चेंट नवेद, सर मैं पूरी बात, हेलो मैं आपको बताऊं मन को शांति चाहिए आपको, ये वाला छोड़ो, नवेद वेलनेस सेंटर हम जल्दी खोलेंगे, इसमें आप एनरोल कराना, आपकी जिंदगी में सुकून मिलेगा। ओके बाय, नमस्ते। Hello. Hello. Is that Sakshi from Finance Advisor Company? Yeah, this is. Who am I talking to?
Hi, this is Rahul. I had a word with you last week about some financial investments. Oh, yes. I've received a couple of mails also from you. Yes, Rahul, please go ahead. Yeah, is it a good time to talk right now? Yeah, definitely. Please go ahead. So like I discussed with you, my boss, Mr. Singhania, is looking to make some investments. And he's sitting with me right now. We're actually on a call. Oh, Mr. Singhania, yeah. Actually, we do have him in our customer base as well as one of our HNIs. So yeah, please tell me, how can I help you? Yeah, so Sakshi, as we discussed earlier also, Mr. Singhania is very choosy about his investments. Okay. And he's a classy man. Even last year, he invested around... Don't worry. Our agency always gives the best of investment options. You can rely on us for that. So what options exactly do you have in the market right now, if you don't really mind me asking? Do you want to invest in shares, properties? So do you have anything in your mind as of now? Well, we're just looking at the long-term investment. I would recommend that you buy a property. Okay. In case you're looking at a long-term investment. Because as of now, the property rates are a little cheap as compared to the past. Right. So probably whatever you buy in XYZ amount, the returns are going to be awesome. I'm sorry, but I hope it will be on the countryside because Mr. Singhania is more into green, lush outdoors. So it's going to be on what side? It's going to be on the countryside because Mr. Singhania is more into, you know, green, lush outdoors. We can always look at that option. See, we can give you can I interrupt you? I'm Singhania. Hi, Mr. Singhania. I think last quarter, kitna 11.5 crores. 11.5. Yeah. Okay, 11.5 crores. I have invested in petroleum. So, mujhe zyada sahi nahi laga. So in case you could give us, say, 15, 20 minutes of your time any day, we can come with our brochure, we can come with a presentation and present a couple of options to you. Mm-hmm. I can get my seniors as well along. Mm-hmm. So in case you can give us 15, 20 minutes. Okay. Singhania is actually really busy. If you could just tell us over a phone call. Because Agar aap mere ko phone pe bata dena. तो मैं यहाँ से फिर पेमेंट करा दूँ सारा. So what sort of investment account amount are you looking at? In case you can help me with the tentative amount, so they can give you a couple of options. Like this this quarter हम लोग plan कर रहे थे 15 crores. मैं अभी horse riding पे भी मैंने खामा खान लगा दिया एक दोस्त के कहने पे पैसा है, you know, सारा money. I'm sorry, Mr. Singhani, I just received a message. Okay, yeah, what message? नीचे एक प्याज वाला आया हुआ है. क्या भाव दे रहा है? और वो 20 रुपए किलो दे रहा है. 20 रुपए किलो. 20 रुपए किलो. Are you sure? Yeah. Read it again. One second. Just hold on. Yeah, it is. 20 रुपए किलो. 20 रुपीस. प्याज. Right. साक्षी, I'm so sorry. We 20 रुपए किलो प्याज. 20 रुपए किलो प्याज. 20 रुपए किलो. 20 रुपए किलो. सिर्फ 20 रुपए किलो. साक्षी, I'm so sorry. 20 रुपए किलो. चल थैला ले दे. We gotta go. थैला ले लेना. We gotta go. थैला ले लो. थैला. अरे भैया, अरे. 11 रुपए किलो. 11 किलो कर दो इसकी. You want to invest in प्याज? साक्षी आप जान सकती हैं. मैं नवेद बोल रहा हूँ और मेरे साथ पंकित है. सुनिए, आप जा ही रही है ना प्याज लेने के लिए, ऐसा कीजिए 10-12 किलो मेरे लिए भी उठा लीजिए. बहुत प्याज. हेलो. हाय, एम आई स्पीकिंग विद सूरज? यस, बोल रहा हूँ. Surat, Jacob this side, I'm calling from IELTS. You applied for Canada's visa and that through IELTS, am I correct? Yeah. Yes, I applied. Superb. Your exam is scheduled for 11th of November. It'll be reading, written and listening test. However, we're going to pre-schedule your listening test, which is about to start in another 20 seconds. Right? You should be ready. You'll be listening to a conversation after 20 seconds now. So are you ready for that? Right now? Oh, yes, right now itself. And please be ready. We have another 15 seconds. I'll be transferring your call to IVRS and you'll be listening to the conversation now. But, sir, I am not prepared. I'm sorry. This is non-negotiable. You please be ready with your pen and paper. We're going to start with this. So wait. Let me pen and paper. Suraj, listen to this conversation very carefully and good luck, my boy. The test is about to start. You will be listening to a conversation between two people. Meanwhile, you will be asked questions. Here we go. Hello? Hi, this is Jacob. I wanted to inquire about school admissions. Could you please help me with that? Hi, Jacob. Yes, sure. I live around the Tanker Road and there are some issues which I am facing regarding the school admissions.
I would be the happiest to help you, Jacob. Thank you so much. I wanted to inquire how many schools exactly would be around my locality, that is, the Tanker Road. The Tanker Road has exactly 5 schools, Jacob. Wow, that sounds great. I hope there are some Sarkari schools as well. Your first question is, how many burgers did Martha eat for lunch? Burger not mentioned. That reminds me, Martha, how do I commute from my home to work daily? Jacob, you can take the bus or either take Kramir Seva to reach your destination. Wow, that sounds great. It'll not only make my commute easy, but also help me save the environment. Your next question is, what is the color of Jacob's shirt? Hello, sir. The shirt is not their conversation. Well, movies have always been an integral part of our culture, isn't it? Yes, you are right, Jacob. I agree with you. So, Jacob, what do you think Martha, I think there is some issue with the network. Hello, Jacob, are you there? Yes, I am. Hello, are you there? Ab aa rahi hai? Haan, bas, ab theek hai. Martha, please show me your hand. Here it is, Jacob. And here is your gift. I hope you like it. Oh, thank you so much. I love the gift. Your next question is, what did Jacob give to Martha? Hello, I want my back, my fee. Hello. Tuck, Jacob. Tuck, tuck. Hello. Tuck, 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 tuck. Jacob, I think someone is at the door. Hello. Wait, let me see. Who is it? Hello. क्या हाल है भाई जेकब बड़े दिनों बाद? Hello. नमस्ते मामा जी आप बैठिए मैं बस अभी मार्था से बात करूँ. Okay, बात करो बात करो. Hello, give me my fees back. Hello, money. Hello. So do you want your fees back? Yes. Then you'll have to listen to this last question. Who is the third person with Jacob and Martha who is making your murga? भाई मुर्गा बना रहे थे आइल्स की तैयारी करो लो सुनो गुड लक फ्रॉम मार्था एंड जेकब